खूबसूरत पहाड़ी के नीचे दो छोटे बंदर चिकी और मिकी एक साथ मिलकर पेड़ों पर उछल कूद कर रहे हैं और आपस में फल बांटकर खा रहे हैं। सुंदरवन के पहाड़ों के पास चिकी और मिकी नाम के दो बंदर रहते थे। दोनों की दोस्ती इतनी पक्की थी कि वे एक दूसरे के बिना एक पल भी नहीं रहते थे। एक बार जंगल में सूखा पड़ा तो चिकी ने खुद भूखा रहकर अपने हिस्से के आखिरी फल मिकी को खिला दिए थे। मिकी ने रोते हुए कहा था, भाई, तूने आज मेरी जान बचाई है। मैं तेरा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। मिकी को नदी किनारे एक चमकता हुआ सोने का कंगन मिलता है। वो बहुत खुश होता है और उसे छिपाकर एक खोखले पेड़ के पास जाता है। समय बीता और मिकी को एक दिन नदी के किनारे इंसानों का खोया हुआ एक चमकीला सोने का कंगन मिला। मिकी बहुत खुश हुआ। उसने सोचा, चिकी हमेशा इंसानी चीजों को देखकर खुश होता है। मैं इस कंगन को पेड़ के खोखले तने में छिपा देता हूँ और कल सुबह चिकी के जन्मदिन पर उसे ये सरप्राइज गिफ्ट दूंगा। चिकी उसी पेड़ के पास से गुजरता है और कंगन देखकर उसे हाथ में उठा लेता है। तभी मिकी वहां आता है और गुस्से से लाल पीला हो जाता है। लेकिन शाम को चिकी उसी पेड़ के पास से गुजरा। उसकी नजर कंगन पर पड़ी तो वो उसे कौतूहल से देखने लगा। तभी मिकी वहां पहुंच गया। चिकी के हाथ में कंगन देखकर मिकी का खून खौल उठा। उसने बिना कुछ सोची समझी चिल्लाकर कहा, चिकी, मैंने इसे छिपाया था और तूने इसे चुरा लिया। मुझे नहीं पता था कि तू इतना लालची है। तू मेरी ही छिपाई चीज पर कब्जा करना चाहता था। चिकी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कंगन जमीन पर गिराता है और दूर घनी जंगल में चला जाता है। मिकी अकेले पेड़ के पास उदास बैठा है। चिकी हक्का बक्का रह गया। उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े। उसने भारी आवाज में कहा, मिकी, मुझे नहीं पता था कि ये तेरा है और तूने एक कंगन के लिए हमारी सालों की दोस्ती पर शक कर लिया। चिकी ने कंगन जमीन पर फेंका और हमेशा के लिए जंगल पार चला गया। सुबह मिकी को अपनी गलती का एहसास हुआ कि वो तो सरप्राइज देने वाला था, लेकिन उसके गुस्से ने सब बर्बाद कर दिया। अब मिकी के पास सोने का कंगन तो था, पर उसका सच्चा दोस्त हमेशा के लिए दूर जा चुका था। सीख, क्रोध में लिया गया फैसला और बिना सच जाने लगाया गया आरोप दुनिया के सबसे मजबूत रिश्ते को भी एक पल में तोड़ सकता है। भौतिक चीजें वापस आ सकती हैं, लेकिन खोया हुआ भरोसा और दोस्त कभी लौट कर नहीं आती।